आज हम आदि मुद्रा के बारे में बात करेंगे। आदि मुद्रा से क्या होता है, आजकल लोगों को बहुत ज़्यादा समस्या है खर्राटों की। वो रात भर खर्राटे लेते हैं। तो आदि मुद्रा यदि आप रात को लगा के सोते हैं तो आपको खर्राटे कम आएंगे। तो खर्राटे आदि मुद्रा कैसे लगाते हैं, पहले अंगूठे को अंदर ले लेंगे, आप देख सकते हैं, और उसके बाद इसके ऊपर उंगलियों को ले लेना है और आपको कुछ समय तक इसी अवस्था में रह के सो जाना है। तो आपको क्या होगा कि जो खर्राटे है वो बंद हो जाएगा धीरे धीरे, यदि आप इसकी डेली प्रैक्टिस करते हैं तो। ओके।